સુરત શહેરમાં ભટારમાં સસ્તા અનાજના નામે થઈ લાખોની છેતરપિંડી સાયબર પોલીસ સ્ટેશનમાં નોંધાઈ પોલીસ ફરિયાદ દુકાનદાર દ્વારા કરવામાં આવી છેતરપિંડી લાભાર્થીના ફિંગરપ્રિન્ટનો દુરુપયોગ કરી ખોટી રીતે અનાજની કૂપન કાઢી અનાજ સગે વગે કરવામાં આવતો હતો કુલ અઠ્યાવીસ હજારનું અનાજ સગે વગે કરવામાં આવ્યું જેમાં ખાંડ તુવેરદાર ઘઉં ચોખા ચણાનો સમાવેશ થાય છે પોલીસે ઈશ્વરચંદ્ર રામચંદ્ર મૌર્ય અને કેતન મુકેશભાઈ બોરીવાલ સામે ફરિયાદ નોંધી લોકોને મળવા પાત્ર ઘઉં ચોખા તેલ અને ખાંડ બારોબાર વેચી દેવામાં આવતા હતા અને લોકોને ખબર પણ પડતી હતી નહીં બ્યુરો રિપોર્ટ ડેલી ઇન્ડિયા ટીવી સુરત મામલતદારી મજૂરા કી ફરિયાદ કે આધાર પર સુરત સીપી સાઇબર કઈ પૂલિસ્ટેશન મેં ગુના દાખલ કર્યા જેમાં આઈપી સીકી સેક્શન ફોર ઝીરો નાઇન ફોર ટ્વેન્ટી वन ट्वेंटी बी आई टी एक्ट की सेक्शन सिक्सटी सिक्स और आवश्यक चीज़ वस्तु धारा नाइनटीन फिफ्टी फाइव की कलम सात के अनुसंधान पर गुना दाखिल करके सूरज सिटी साइबर क्राइम सेल ने एक तपास हाथ धरी है जिसमें प्राथमिक तपास में ये जानने को मिला है कि सरकार की जो स्कीम है एन एफ एस है नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अनुसंधान पर जो व्याजबी भाव की जो शॉप होती है वहाँ पे जो कार्ड धारक होते हैं रेशन कार्ड धारक उनकी फिंगरप्रिंट का गलत उपयोग करके अपने अंगत ला आर्थिक लाभ के पा पाने के लिए सूरत के जो दुकान के परवानेदार हैं वो ईश्वरचंद्र रामचंद्र मौर्य तथा उनके तोलाड मुकेश भाई जगदीश भाई बोरीवाल और कंप्यूटर ऑपरेटर केतन मुकेश भाई बोरीवाल ने पूर्व आयोजित कावतरा रथ के जो अलग अलग रेशन कार्ड धारक है थे उनके नॉलेज के बिना उनका फिंगरप्रिंट का यूज़ करके या उनको जो अनाज मिलने वाला होता है उससे कम दिया गया था या फिर उनकी प्रेजेंस के एब्सेंस में ही उनकी फिंगरप्रिंट यूज़ करके उनका अनाज इश्यू करवाया गया था वैसा कुल गांव चोखा खांड मिठू चना तुवेरदार बिंग के कुल ट्वेंटी एट थाउजेंड सत्रह रुपीज का सरकार सी के साथ फ्रॉड किया गया है जिस अनुसंधान पे सूरत सिटी साइबर क्राइम सेल हाल तपास हाथ धर रही है और ये जो पूरा फ्रॉड है उसमें अन्य भी कोई व्यक्ति होगा तो उनको भी तुरंत से तुरंत आइडेंटिफाई करके सूरज सिटी साइबर क्राइम सेल ये जो पूरा फ्रॉड है उसको डिटेक्ट करने की कोशिश करें ये लोग कितने लोग प्राथमिक दृष्टि से हम देखे गए तो उनके रिपोर्ट के अनुसंधान पे कुल ट्वेंटी रुपीस का फ्रॉड उन्होंने अलग अलग लोगों के साथ किया सर कोई आरोपी पकड़ा गया नहीं हाल तपास चालू है सर इनके ऊपर और कितनी ऐसे फ्रॉड का केस जांच करें हाल प्राथमिक दृष्टि से कोई अन्य उनका आ, जो गुनाई थी थी ऐसा मिला नहीं सर ये लैपटॉप है क्या है जो अभी मुद्दा माल में क्या क्या है? वो जो वहाँ से जो फ़ोन मोबाइल और जो लैपटॉप तो जो शॉप से लिया गया था उसको अभी हाल तपास चालू है उसके अंदर क्या डेटा है वो भी हम आइडेंटिफाई करेंगे और ये नवंबर दिसंबर के सिवा भी अन्य महीनों में भी अगर ऐसा कुछ फ्रॉड उन्होंने किया होगा तो वो भी हम ये डिजिटल एविडेंस में प्राप्त करके अलग अलग तपास करके और भी फ्रॉड होगा तो उनको भी हम बाहर लाने की कोशिश हाल जो एक मजूरा की फरियाद के आधार पर सूरज सिटी साइबर क्राइम सेल हाल तपास हाथ धर रही है